हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल एग्ज़ाम बाबा में। आज आपसे हम नेक्स्ट टॉपिक के बारे में बात करेंगे, टाइम एंड वर्क के बारे में। मेरा जो पुराने वीडियो थे वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन के बारे में थे, वो मेरा कंप्लीट हो चुका है। आज हम आपसे बात करेंगे नेक्स्ट टॉपिक टाइम एंड वर्क के बारे में। टाइम एंड वर्क का लगभग एक क्वेश्चंस लेके दो क्वेश्चंस तो कंपलसरी आपको मिल ही जाता है किसी भी एग्ज़ाम में। तो उसके रिकॉर्डिंग आपसे हम इसके मेरे कई लेक्चर आएंगे। ये मेरा पहला लेक्चर है और पहले लेक्चर में हम इसमें आपको ये बताना चाहते हैं कि इसमें हम क्या क्या इसमें डिस्कस करेंगे और उसके कितने वीडियोस आएंगे। तो इसके लगभग 6 से 8 वीडियो आएंगे जाके। इसमें पूरा टाइम एंड वर्क कंप्लीट होगा जाके। और इसका जो मेरा जो पार्ट 1 होगा उसमें क्या आएगा, पार्ट 2 में कौन से क्वेश्चंस आएंगे उनके बारे में बात करेंगे। देखिए, मेरा जो हेडिंग है वो टाइम एंड वर्क है। आज हम टाइम और वर्क के बारे में शुरुआत करते हैं। तो मेरा पहला जो मैं पार्ट 1 में पहला मेरा आएगा जो हमारा दिन पे आता है कि कोई एक काम इतने दिन में कर रहा है, बी इतने दिन में कर रहा है। और उसके बाद हमारा एफिशिएंसी, क्षमता में आता है कोई 2 गुनी क्षमता से काम कर रहा है, कोई 3 गुनी क्षमता से काम कर रहा है। तो पहला दिन पे, दूसरा क्षमता पे, फिर अदर में कुछ मिक्स करके जो मिसलेनियस में क्वेश्चंस बन जाते हैं उनमें। और पार्ट 2 हो गया, इसमें फार्मूला बेस्ड आता है। फार्मूला बेस्ड में फार्मूला जब आएगा उसका M1 D1 T1 इस तरह करके आता है। उसके बाद जो होता है एंड और के बेस में आता है कि मतलब या तो ये इतने दिन में काम कर रहे हैं, और एंड के बेस में तब उनके बारे में बात करेंगे कि वो किस तरह क्वेश्चंस उनके बनते हैं। सबसे पहले हम आज बताएंगे इसका बेसिक्स की जो आता है। बेसिक्स में दिन में जो शुरुआत होती है कि दिन पर आधारित क्वेश्चन, उसके बारे में बात करेंगे। मैं आपको एक पहला ऐसे मैंने एक डेमो दिखाया है कि किस तरह पूछा जाने वाला क्वेश्चन वो किस तरह का होता है। जैसे ए किसी काम को 3 दिन में करता है, ए किसी काम को 3 दिन में करता है, बी किसी काम को 4 दिन में करता है, सी किसी काम को 5 दिन में करता है। तो इस तरह का क्वेश्चंस आपको लिखा मिलेगा कि ए किसी काम को 3 दिन में, बी किसी काम को 4 दिन में, सी किसी काम को 5 दिन में। तो इसका जो सॉल्व करने का तरीका है वो कौन सा है, उसको पहले लिखेंगे। ए जो 3 दिन में है तो ए लिख देंगे 3 डेज, बी लिख देंगे 4 डेज और सी लिख देंगे 5 डेज। सबसे पहले हम इस तरह सिक्वेंस से लिख लेंगे। उसके बाद इन तीनों का हम क्या निकालेंगे, एलसीएम। इन तीनों का क्या निकालेंगे, एलसीएम। और जो एलसीएम निकलता है वो हमारे पास, जैसे यहाँ पे 3 4 5 का एलसीएम 60 आ गया। तो 60 ये टोटल वर्क को डिनोट करता है। किस चीज़ को डिनोट करता है, टोटल वर्क को। टोटल वर्क को क्या डिनोट करता है, ये इन तीनों का एलसीएम। ये हमें बस यही 2-3 पॉइंट हैं जिनको हमें ध्यान रखना है। टोटल वर्क को क्या, इन तीनों का एलसीएम निकाला। इन तीनों का एलसीएम क्या चीज़ को डिनोट करता है, टोटल वर्क को। अब ए किसी काम को 3 दिन में करता है मान लेते हैं, और टोटल वर्क हमारे पास जो एलसीएम मिला है वो हमारे पास टोटल वर्क है। अगर ये हमारे पास टोटल वर्क है, एक तरीके से आप समझ सकते हैं 60 यूनिट है। 60 हमारे पास क्या है, 60 यूनिट वर्क है। आप इसे ये भी समझ सकते हैं, 60 यूनिट ना समझें, या समझ लें 60 हमारे पास, 60 हमारे पास कोई चीज़ है। मान लेते हैं हमारे पास 60 क्षण है। ये हमारे पास टोटल वर्क है, 60 क्षण है। और ये 3 दिन में उन छड़ के वाले काम को, इनको छड़ी को उठाना या रखना करता है, 3 दिन में करता है। तो पर डे कितने उठाएगा, कितनी छड़ी उठाएगा। तो अगर 60 है और 3 दिन में उठा रहा है तो पर डे वो कितनी छड़ उठाएगा। तो पर डे अगर वो छड़ी उठाएगा 20 छड़ी उठाएगा। कैसे 20 छड़ी उठाएगा भाई, टोटल 60 है और 3 से डिवाइड कर लिया, ये हमारे पास कितना आ गया, 20 आ गया। आप ऐसे समझ सकते हैं। आज वो है 60 है, 60 हमारे पास क्या हो गया, मान लीजिए हैं सेब हो गया, एप्पल हो गया। आज उसने 20 उठाया, कल उसने 20 उठाया, परसों उसने 20 उठाया। तो उसने 20 करके उठाया। 3 दिन में वो तीनों सेब उठा के किसी स्थान पर रखना है, वो जाके रख देगा। तो हमारे पास 60 जो होगा वो टोटल उठा के रख देगा। यही हमारे पास टोटल, ये हमारे पास एलसीएम किस चीज़ को डिनोट करता है, टोटल वर्क को। वो किस तरह डिनोट करता है और क्या उसका सिस्टम होता है मैंने समझाया है। ये हमारे पास किसको, एलसीएम किसको, टोटल वर्क को। अब क्या होता है कि अब ये एफिशिएंसी कैसे निकली है, इस बारे में बात कर लेते हैं। 3 दिन में वो 60 यूनिट वर्क करता है, क्योंकि एलसीएम उसका टोटल क्या है, वर्क को डिनोट करता है। टोटल वर्क को क्या, उसका एलसीएम। 3 दिन में वो टोटल वर्क कर डालता है। तो जाहिर सी बात है, एक दिन में उसकी क्षमता, उसकी एफिशिएंसी एक दिन की कितनी हो जाएगी,
तो हमारे पास 3 से भाग देंगे तो 20 क्षण या 20 एप्पल वो पर डे उठा रहा है, यही उसकी एफिशिएंसी हो गई जाके। क्लियर। अब यही उसकी एफिशिएंसी हो गई। अब इसी तरह अगर कोई काम वही क्षण जो है, जो क्षण या जो यूनिट वर्क था या 60 एप्पल थे जिनको जो है ए उठा रहा था जो है 3 दिन में, अगर बी वही फिर बी को लगाया जाए तो वो 4 दिन ले रहा है। तो इसका मतलब उसका जो है काम स्लो है, काम धीरे है। अगर उसका काम धीरे है तो कैसे धीरे है, तो उस वो पर डे मैंने फिर ये देखा गया वो पर डे केवल 15 ही सेब उठा पा रहा है, केवल 15 सेब ही उठा पा रहा है। तो इसका मतलब उसका कार्य धीरे है। ए की इफिशियंसी क्षमता, उसकी कार्य करने की क्षमता ज़्यादा है किससे, बी से। तो ए की इफिशियंसी कम है और बी की इफिशियंसी, ए की इफिशियंसी ज़्यादा है, बी की इफिशियंसी कम है, क्योंकि वो पर डे 15 क्षण ही या 15 सेब ही उठा पा रहा है। आ जाते हैं सी में। सी उसी काम को करने में कितने दिन लगा दिया, 5 दिन। जब सी ने उसी काम को करने में 5 दिन लगा दिया तो ये देखा गया कि सी क्यों 5 दिन लगाया, क्योंकि जब एक दिन उसको दिया गया तो एक दिन उसने क्या किया, केवल जो है 12 ही सेब उठा के वो रख पाया, उसके आगे वो नहीं रख पाया। 12 सेब ले सकते हैं आप, छड़ ले सकते हैं, 12 बोरी रख समझ सकते हैं कि 60 बोरी थी और 60 बोरी वो 3 दिन में उठा के रखता है। पर डे वो 20 बोरी उठाएगा तभी 3 दिन में वो 60 बोरी उठा पाएगा। बी क्या था, पर डे 15 बोरी उठा रहा था इसलिए 4 दिन लग गए। सी पर डे 12 बोरी उठाएगा इसलिए उसको 5 दिन लग गए। यहाँ पर एक नोट करने वाली बात यह है कि यहाँ पर डेज था, ये एफिशिएंसी थी। डेज इंटू एफिशिएंसी इक्वल टू टोटल वर्क, डेज इंटू एफिशिएंसी इक्वल टू टोटल वर्क। ये आप देख रहे होंगे कि किसी भी डेज में ये डेज है, ये एफिशिएंसी है, इक्वल टू टोटल वर्क। 20 × 60 डेज इफिशियंसी, 15 चौको 60 टोटल वर्क। डेज इफिशियंसी इक्वल टू टोटल वर्क, 12 पंचे 60। ठीक है, आप यहाँ से इतनी बात क्लियर। ये हम किस चीज़ को डिनोट करता है, टोटल वर्क को। ये किस चीज़ को डिनोट करता है, एफिशिएंसी को। क्लियर। अब इसके बाद क्या करते हैं, हम आते हैं सवाल किस तरह पूछे जाते हैं और उन्हें किस तरह हमें लगाना होता है उस बारे में बात करेंगे। ए किसी काम को 30 दिन में कर रहा है, बी किसी काम को 36 दिन में कर रहा है, सी किसी काम को 45 दिन में कर रहा है, ये हमको दिया गया है। अगर ए बी सी तीनों मिलकर काम करें तो वो कितने दिनों में कर लेंगे, कितने दिनों में करेंगे। अगर वो तीनों मिलकर उसी काम को करते हैं तो कितने दिनों में कर देंगे काम। तो अगर इसे करना है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, वैसे लिख लेंगे। ए किसी काम को 30 दिन में कर रहा है, बी उसी काम को 36 दिन में कर रहा है, सी उसी काम को 45 दिन में कर रहा है। अब कहाँ मेक है, और अगर तीनों को मिला के लगा दिया जाए तो कितने दिन में करेंगे, ये क्वेश्चन पूछा गया है। अभी तक मैंने आपको ये समझाया था कि कैसे इसको लिखा जाता है, कैसे इसको सॉल्व किया जाता है। क्लियर। अब तीनों को मैंने एलसीएम निकाल लिया है। एलसीएम किस चीज़ को डिनोट करता है, टोटल वर्क को। किसको, टोटल वर्क को। हमारे पास कितनी है, 180 क्या है, बोरी है। 180 बोरी हैं। ए 180 बोरी उठाने में कितने दिन लेता है, 30 दिन में। बी कितने दिन में लेता है, 36 दिन में। सी कितने दिन में लेता है, 45 दिन में। तो ए पर डे कितनी बोरी उठाएगा, इसका एलसीएम ले लिया। ए अब अगर हमारे पास टोटल वर्क मिल गया, टोटल वर्क हमने निकाल लिया तीनों का एलसीएम। अब अगर वो 30 दिन में 130 दिन लगाता है 180 बोरी उठाने में, तो ए कितने दिन पर डे कितनी बोरी उठाता होगा, 6 बोरी। आप इसको डिवाइड कर लीजिए। अब उसके 180 टोटल बोरी हैं और कितने दिन लगा रहा है, 30 दिन में उठा रहा है। तो एक दिन में वो कितनी बोरी उठा रहा होगा, 6 बोरी। अगर वो 6 बोरी एक पहले दिन उठाएगा, 6 बोरी फिर दूसरे दिन उठाएगा, आप ऐसे भी समझ सकते हैं। 6 + 6 + 6, पहले दिन 6 बोरी, दूसरे दिन 6 बोरी, तीसरे दिन 6 बोरी, चौथे दिन 6 बोरी। 6 बोरी कर कर करके उठाएगा। कितने दिन तक उठाएगा, ये चीज़ कितने दिन तक उठाएगा, 30 दिन तक। जैसे 30 दिन पूरा होगा वो 180 बोरी उठा लेगा। क्लियर। बी कितने 36 दिन में उठा रहा है, तो जाहिर सी बात है ए से तो ज़्यादा ही टाइम लगेगा। ए से ज़्यादा टाइम ले रहा है तो जाहिर सी बात है ए से कम ही बोरी उठा पा रहा होगा। तो मैंने डिवाइड करके देखा तो 5 बोरी उठा पा रहा है। अब बात आता है कि एलसीएम लेने में आपको हो सकता है कि प्रॉब्लम हो। ये एलसीएम का टॉपिक है तो एलसीएम में जानेंगे कि इसकी शॉर्ट ट्रिक क्या होती है और इसका शॉर्ट ट्रिक और यहाँ पे कोशिश करेंगे किस तरह। बाकी का एलसीएम तो आप 30, 36 और 45 आप इस तरह करके आपने पहले भी पढ़ा होगा, और इस तरह करके आप 2 से डिवाइड करके आप निकाल भी सकते हैं, या आप प्रैक्टिस में लाएंगे तो आपको ऐसे भी समझ में आ जाएगा कि
किससे संख्या किस संख्या से किसके मल्टीप्लिकेशन में आ रही है, कौन सी संख्या इन सब के मल्टीप्लिकेशन में आ रही है, वही एलसीएम हो जाता है। तो यहाँ पर 180 इसके मल्टीप्लिकेशन में तीनों का आ रहा है, यही हमारे पास एलसीएम हो गया। अब ए पर डे कितने बोरी उठा रहा था, 6 बोरी। बी कितने उठा रहा था, 5 बोरी। सी कितने उठा रहा था, 4 बोरी। तो ए प्लस बी प्लस सी, ए प्लस बी प्लस सी, 6 5 और 4 कितनी, 15 बोरी। ए और बी और सी तीनों मिलकर कितने बोरी उठा रहे हैं, 15 बोरी। कितना पर डे, वो पर डे जो है 15 बोरी उठा रहे हैं। हमको उठाना कितना है, 180 बोरी। अब उसी काम को 180 बोरी रखी हैं, जिसे ए 30 दिन में उठा रहा था, बी 36 दिन में और सी 45 दिन में। अब ए और बी और सी तीनों को लगा दिया गया उसी काम में। कहा गया कि भाई 180 बोरी रखी हैं, आप तीनों लोग मिल के उठाए। तो उस अब वो तीनों मिल के उठाने लगे। तो भाई ए उस पहले दिन में कितने बोरी उठाया, 6 5 और 4। तीनों ने पहले दिन में उठा के कितनी बोरी उठा लिया, 15 बोरी। अब वो 15 दिन पहले दिन में अगर उठा लेते हैं तो पर डे अगर 15 बोरी उठाएंगे तो 180 बोरी उठाने में कितना दिन लगेगा, 180 को डिवाइड कर देंगे 15 से। 15 15 15 आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि 15 15 15 करके उठाएंगे, 180 बोरी उठाना है तो कितने दिन लगेंगे। तो इसको आप डिवाइड करके भी निकाल सकते हैं। 180 से 15 को डिवाइड किया, हमारे पास 12 डेज आंसर आ गया। इसी तरह आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। हम 180 को मैंने 15 से डिवाइड कर दिया, 12 डेज हमारे पास आंसर आ गया। 15 15 करके वो पर डे उठाएंगे तो उनको 12 दिन ही लगेंगे 180 बोरी उठाने में। आप इसको ऐसे भी समझ सकते हैं, आप 15 15 करके जोड़ लीजिए, आपको खुद समझ में आ जाएगा कि 12 दिन में उठ जाएगा। या आप ऐसे समझ लीजिए कि एक दिन में 15 बोरी उठाया, 2 दिन में 30 बोरी हो गया, 3 में 45 हो गया, और 15 गुणे 10 या 10 दिन में कितना, 150 हो जाएगा। और फिर आप समझ सकते हैं 15 गुणे 10, तो 15 गुणे 12, 15 को अगर 12 से गुणा करेंगे तो 180, मतलब 12 दिनों में पूरी बोरी उठ जाएंगी। क्लियर। तो 180 को 15 से डिवाइड कर दिया, मेरे पास आंसर मिल गया। इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बात करते हैं। ए कितने दिन में उठा रहा है, 6 दिन में। बी कितने दिन में उठा रहा है, 4 दिन में। सी कितने दिन में उठा रहा है, 2 दिन में। अगर तीनों ए बी और सी तीनों मिल के कितने दिनों में, अगर तीनों मिलके करते हैं किसी कार्य को, कितने दिनों में कर लेंगे। तो मेरा वही प्रोसेस है, ए बराबर 6 दिन, बी बराबर 4 दिन, सी बराबर 2 दिन। अब तीनों का मैंने एलसीएम ले लिया। एलसीएम किस चीज़ को डिनोट करता है, टोटल वर्क को। एलसीएम किस चीज़ को डिनोट करता है, टोटल वर्क को। और जब मैं डेज को एलसीएम से डिवाइड किया तो वो उस चीज़ को किस चीज़ को बताता है, उसकी एफिशिएंसी को। किस चीज़ को बताता है, उसकी एफिशिएंसी को। देखिए ये प्रोसेस है, आप इस चीज़ को करेंगे 2-3 बार, आपको खुद चीज़ें क्लियर होती रहेंगी कि कौन एफिशिएंसी है, कौन टोटल वर्क है। आप इसे प्रैक्टिस में डालेंगे तभी आपको एकदम से क्लियर हो पाएगा। पहली बार में चीज़ें थोड़ा सा समझ में आती हैं, फिर समझ में आती, फिर समझ में आती हैं। तो मैं हमारे पास क्या है, टोटल वर्क है। डेज को मैंने डिवाइड किया, ये किस चीज़ को दिखा दिया, एफिशिएंसी को। आप ये समझ सकते हैं 112 बोरी थी, 6 दिन उसने लगाए, तो पर डे कितनी बोरी उठाया, 2। तो पर डे अगर कोई काम कर रहा है तो वो उसकी क्या होती है, एफिशिएंसी, उसकी क्षमता होती है। आप पर डे कितना काम कर लेते हैं आपकी इस कैपेसिटी पे डिपेंड करता है। आप सबके बराबर नहीं काम कर सकते हैं। कोई 3 घंटे पढ़ता है, कोई 3 घंटे पढ़ता है, कोई 4 घंटे, कोई 5 घंटे। आप ये समझ लीजिए 12 आपको चैप्टर पढ़ने हैं और आप 6 दिन ले रहे हैं, तो पर डे कितना लेक्चर पढ़ रहे हैं, 2 लेक्चर पढ़ रहे हैं, पर डे 2 चैप्टर पढ़ रहे हैं। इसी तरह बी 4 दिन ले रहा है, तो वो कितने 4 दिन ले रहा है, तो 12 से डिवाइड किए जाके कितना आ गया, 3। वो पर डे 3 लेक्चर या चैप्टर पढ़ रहा है। ठीक है। सी को मैंने डिवाइड किया तो वो पर डे आ गया 6। सी 2 दिन, अब 12 चैप्टर हैं और वो 2 दिन में ख़त्म कर दे रहा है, तो एक दिन में कितने, 6। तो अगर तीनों मिलके, मतलब आप ये समझ लीजिए कि ए बी और सी तीनों को मिला के अगर बोला जाए कि आप टोटल काम को कितने टाइम में कर लेंगे, तो ए प्लस बी प्लस सी, 2 3 5 6 5 11, मतलब 11। वो पर डे कितना, 11 बोरी। टोटल बोरी कितनी थी, 12। और वो पहले दिन मतलब पर डे कितना बोरी उठा रहे हैं, 11। तो डेज निकालना है, तो टोटल बोरी कितनी थी, 12। 12 को मैंने 11 से डिवाइड कर दिया, तो क्या होगा, पहले दिन वो कितनी, 11 बोरी तो उठा लेंगे। अब बचेगी कितनी, 1 बोरी। और 1 बोरी उठाना है तो 1/11। ये आपका डेज में आंसर है। आप इसे चाहें तो मिनट में कन्वर्ट कर सकते हैं, मिनट में कन्वर्ट कर सकते हैं, हावर में कन्वर्ट कर सकते हैं। वो आपके क्वेश्चंस के आंसर के जो ऑप्शन होगा उसके रिक्वायरमेंट के हिसाब से। मैंने इसको 1/20 इसलिए ले लिया क्योंकि 1 अगर आपको इस तरह का ऑप्शन दिख जाए तो आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम ना हो, इस वजह से मैंने 1 से 1/11 इस तरह में ऑप्शन में मिल जाता है कभी कभी।
तो आपको इस तरह देखने में कोई अजीब सा ना लगे, इसलिए मैंने ऑप्शन ले लिया है इस तरह का क्वेश्चंस। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अब सवाल क्या करेगा, अपना धीरे धीरे से अपनी स्टेज को चेंज करता जाएगा, अपने सवाल अपने में कुछ जोड़ता जाएगा, कुछ घटाता जाएगा, खूबसूरती बदलता जाएगा। सवाल जैसे ही अपनी खूबसूरती बदलता जाएगा तो हम सवाल को उसी तरह से कोशिश करेंगे कि उसको जो जैसे ही वो अपने आप को कन्वर्ट करेगा हम उसको उसी तरह से सोच के हल करने की कोशिश करेंगे। अब किस तरह है, जैसे ए किसी काम को 30 दिन में कर रहा है, बी किसी काम को 36 दिन में कर रहा है, सी किसी काम को 45 दिन में कर रहा है। यदि वो एक साथ काम शुरू करते हैं, 9 दिन बाद एक काम छोड़ के चला जाता है, तो शेष काम कितने दिनों में पूरा होगा। अब सवाल ने तो अभी तीनों एक साथ काम कर रहे थे, अब कोई एक आया और वो 9 दिन किया उसके बाद छोड़ के चला गया। तो आपको इस तरह के क्वेश्चंस बहुत आसान है, इस तरह का आपको मिल जाएंगे। तो इसके लिए हम क्या बनाएंगे, टाइमलाइन। क्या बनाएंगे, सबसे पहले टाइमलाइन। टाइमलाइन हमारे लिए मस्ट है कि कौन कितने दिन काम किया, कौन कितने दिन छोड़ के चला गया। जैसे हमें ये मिल जाएगा हम सबसे पहले किस पे जाएंगे, टाइमलाइन पे। पहले मैंने कितने बनाए, ए प्लस बी प्लस सी। भाई तीनों ने कितने दिन काम किया था, 9 दिन। तो 9 दिन तक मैंने तीनों को एक साथ यहाँ पे दिखा दिया। उसके बाद ए क्या हो गया, चला गया। ए काम छोड़ के चला गया 9 दिन बाद। पहले एक साथ काम शुरू किया, उसके बाद 9 दिन बाद चला गया। हमारे पास कौन बचा, बी और सी। क्लियर। तो और बी और सी कुछ दिन लिए होंगे, जो काम बचा होगा उसी काम को करने में लिए होंगे। तो इस चीज़ को कैसे करेंगे, आइए आगे समझते हैं। ए कितने दिन ले रहा है, ए ले रहा है 30 दिन। ए कितने ले रहा है, 30 दिन। बी 36 दिन, सी 45 दिन। वही एग्जांपल, एलसीएम 180 आ गया, 654। ये पर डे का काम है, 180 बोरी उठाना है, 30 दिन लगा रहा है, तो पर डे 6 बोरी उठा रहा है, 5 बोरी या 4 बोरी। ए और बी और सी एक दिन में कितनी बोरी उठाएंगे, 15 बोरी। एक दिन में कितनी बोरी उठाएंगे, 15 बोरी। वो उन्होंने कितने दिन तक साथ काम किया, 9 दिन तक। 9 दिनों तक ए बी और सी ने क्या किया, एक साथ काम किया। कितने दिन तक, 9 दिन तक। तो जब उन्होंने 9 दिन तक एक साथ काम किया, तो 9 दिन तक उन्होंने जब एक साथ काम किया तो एक दिन में कितनी बोरी उठाए, 15 दिन में। 9 दिन में कितने बोरी उठाएंगे, 15 गुणे 9। एक दिन में 9, एक दिन में 15 बोरी। एक दिन में 15 बोरी उठाया तो 9 दिन में कितने, 15 गुणे 9, 135। आप ये समझ लीजिए 135 यूनिट काम उन्होंने कर लिया। अब आप थोड़ा सा वे अपना बदलें, बोरी को छोड़ के यूनिट को पकड़ें। अब 135 आ गया, 135 यूनिट वर्क उन्होंने कर डाला। ए और बी और सी जब तीनों लोगों ने मिलकर 135। उसके बाद क्या हुआ, ए चला गया, तो बचा वर्क कितना, 180 यूनिट हमारे पास। ये टोटल वर्क हमको दिखा रहा था, ये हमारे पास क्या था, टोटल वर्क था। तो टोटल वर्क में 135 यूनिट हो चुका है, कितना बचा, 45। मतलब आप ये समझ सकते हैं 180 बोरी में 135 बोरी का सामान उठ गया है, कितनी, 45 बोरी बचा हुआ है। अब 45 बोरी को कौन उठाएगा, बी और सी, क्योंकि ये तो चला गया। बी पर डे कितनी बोरी उठा रहा था, बी पर डे 5 बोरी, सी कितनी, 9। तो वो लोग अब 5 और 4 और 5 9। भाई बी उठा रहा था 5, सी उठा रहा था 4, तो कितनी यूनिट पर डे कितनी बोरी उठा पाएंगे, वो 9 बोरी। बी और सी, क्योंकि बचा कौन था, टाइमलाइन में देखें, टाइमलाइन में गए, बी और सी ही बचे हुए थे। तो 45 को मैंने 9 से डिवाइड किया, क्योंकि बी और सी ही बचा हुआ था। तो जैसे बी और सी बचा हुआ था तो कितने, अब 45 यूनिट हमारे पास वर्क बचा है, और करने वाले पर डे कितनी बोरी उठ रही, 9। तो हमारे पास कितने हो गए, जाके 5 दिन और लगेंगे जाके। 45 था, डिवाइड किया तो हमारे पास 5 डेज आंसर मिल गया। अब क्वेश्चंस पे थोड़ा सा ध्यान देते हैं। तो उसने पूछा था शेष काम कितने दिनों में पूरा होगा, शेष काम कितने दिनों में। बचा हुआ काम कितना था, 180 में 45, 180 में 135, 45। ये क्या था, शेष काम था, कितने दिनों में पूरा हुआ, 5। अगर वो पूछता कि तो कुल काम कितने दिनों में पूरा होता, तो हमारे पास 9 दिन तो ये थे, और 5 दिन किसने किए, बी किसने काम किया, बी और सी ने। तो टोटल काम क्या हो जाता, 9 + 5। टोटल काम के हिसाब से कितने हो जाते, 14 डेज हो जाता कहते। टोटल काम के हिसाब से कितना हो जाता, 9 डेज पुराने हो गए जहाँ पर ए और बी और सी ने काम किया, और 5 डेज अभी के हो गए, कितना हो गया, 14 डेज हो गए जाके। क्लियर। अब नोट पे मैंने लिख दिया, किसी के आने या किसी के जाने पे हम टाइमलाइन बनाएंगे, क्योंकि ये कंपलसरी है। आप ये आने जाने पे टाइमलाइन जैसे ही बनाएंगे आपका सॉल्व तुरंत हो जाएगा, इसमें प्रॉब्लम नहीं होगी क्वेश्चन को सॉल्व करने में।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। ए किसी काम को कितने दिन में कर रहा है? 6 दिन में कर रहा है। बी किसी काम को कितने दिन में कर रहा है? 9 दिन में। सी किसी काम को उसी काम को कितने दिन में कर रहा है? 12 दिन में। ए और बी और सी 2 दिन तक एक साथ काम करते हैं, फिर ए और सी चले जाते हैं। अभी उस बार कोई एक ही गया था, इस बार क्या हुआ 2 लोग चले गए, तो बचा काम बी कितने दिनों में करेगा? तो शेष काम बी कितने दिनों में करेगा? हमारा वही है कि पहले हम क्या निकालेंगे? टोटल वर्क। सबसे पहले क्या निकालेंगे? टोटल वर्क, फिर उसकी एफिशिएंसी। जब इतना हो जाएगा टोटल वर्क निकालेंगे, फिर उसकी एफिशिएंसी निकालेंगे। सबसे पहले टोटल वर्क, फिर उसकी एफिशिएंसी। तो हमारे पास टोटल वर्क निकालना है, तो तीनों का क्या ले लिया? एलसीएम। तीनों का एलसीएम कितना आ गया? 36। ये हमारे पास कितना हो, क्या हो जाएगा? टोटल वर्क। अब एक पर डे, अब हमारे पास 36 बोरी हैं, ये 6 दिन में उठा पा रहा है, तो पर डे कितना? पर डे 6 बोरी उठा रहा है, ये इसकी एफिशिएंसी। ये कितनी? 4 बोरी उठा रहा है। ये कितनी? 3 बोरी उठा रहा है। तो ए और बी और सी पर डे कितनी बोरी उठाएंगे? 6 4 10 3 13, मतलब 13 यूनिट वो पर डे काम करेंगे, और टोटल हमारे पास 36 यूनिट वर्क है। वो पर डे कितना काम करेंगे? 13 यूनिट। ठीक है, 13 यूनिट काम करेंगे। और उन्होंने क्वेश्चन में क्या बोला था कि वो 2 दिन तक एक साथ काम करते हैं। कितने दिन तक? 2 दिन तक। तो 2 दिन में, एक दिन में कितना यूनिट उठाएंगे? 13 यूनिट। 13 यूनिट काम करेंगे, 2 दिन में कितना काम करेंगे? 36 यूनिट। अब 36 यूनिट का काम तो उन्होंने अब टाइमलाइन की बात आ जाती है। टाइमलाइन हम बना के दिखा देते हैं। ये 2 डेज कौन है? ए प्लस बी प्लस सी, और यहाँ इसके बाद क्या हुआ? ए और सी चला गया, केवल बी बचा। ठीक है, 2 डेज तक काम हुआ ए बी सी। ठीक है, उसके बाद क्या हुआ? 2 दिनों तक काम किया, तो 2 दिनों तक उन्होंने कितना? 26 यूनिट काम किया। 26 यूनिट काम किया तो 36 टोटल यूनिट काम था, तो 36 में 26 घटा दिया, कितना बचा हमारे पास? 10 यूनिट। कितना बचा हमारे पास? 10 यूनिट। 10 यूनिट, 10 यूनिट। ठीक है, 10 यूनिट हमारे पास काम बचा जाके। 10 यूनिट काम को कौन करेगा? 10 यूनिट काम को करेंगे बी। बी हमारे पास 10 यूनिट था। बी की एफिशिएंसी कितनी थी? 4। बी की एफिशिएंसी कितनी थी? 4। अब यहाँ पे यही चीज़ है कि आप कभी डेज की तरफ मत जाएं, आप हमेशा एफिशिएंसी की तरफ जाएं। आपको यही चीज़ ध्यान रखना है कि एफिशिएंसी की तरफ रहें। हमारे पास 10 बोरी उठाना था, बी एक दिन में कितनी बोरी उठाता है? 4 बोरी। तो इसको जैसे डिवाइड किया, ये आ गया 5/2, मतलब ये हो गया जाके 2 से ही 1/2, मतलब 2 दिन और 2 के बाद एक आधा दिन। ठीक है, 2 से ही 1/2 डेज लग जाएंगे। ठीक है, आप ये समझ सकते हैं 2 डेज लग जाएंगे, 12 हावर लग जाएंगे जाके। ठीक है, 2 डेज 12 हावर लग जाएंगे। ठीक है, एक दिन में 24 आवर होते हैं, तो ये ऑप्शन में आपको ये भी मिल सकता है। इस तरह करके आप समझ सकते हैं। अब आप इतना देख रहे होंगे कि इसके बेसिक्स वीडियो थे कि इसको किस तरह डिनोट करते हैं, किस तरह करते हैं। अब यहाँ पे 2 चीज़ें सबसे ज़्यादा हैं। एक तो किसी के आने जाने पर हमें टाइमलाइन जरूर बनाना है, दूसरा डेज इंटू एफिशिएंसी इक्वल टू टोटल वर्क। ये फार्मूला हमें याद रखना है। इसके बाद इसके नेक्स्ट वीडियो आएगा, उसमें लेवल थोड़ा सा अप होगा, और पर डे हमारे पास 8 कुल 6 से 8 लेक्चर आएंगे, जिसमें इसका बेसिक्स लेके टोटल कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है, थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।